साथियों नमस्कार। साथियों आज मेरे सामने एक बाबूजी आए हैं जिनको दिक्कत थी, सांस की दिक्कत थी और इनको बलगम आता था बहुत ज़्यादा और खांसी का जो बलगम है अंदर चिपक जाया करता है। इनको बड़ी परेशानी थी इनको। इन्होंने मेरी मात्र एक बार दवाई ली, एक बार दवाई से ये ठीक हो गए। आइए जानते हैं ये कहाँ से आए हैं। कहाँ से आए बाबूजी आप? दाने को पार है जी। और नाम क्या जी आपका? बलबीर। बलबीर। और इनकी उम्र लगभग है कितनी उम्र? लगभग 62 साल मान लो, 60-62 का लगभग। 60-62 साल इनकी एज उम्र है। तो परेशानी क्या क्या थी जी आपको? परेशानी जी खांसी आया करती। खांसी आया करती। हाँ, बलगम सुबह सुबह तो ज्यादा बलगम भी सांस की भी दिक्कत थी। हाँ। और बलगम कैसा आता था आपको? मेरे बलगम था पट्या पट्या। पट्या चिपक जाया करता? हाँ, चिपक जाया करता। मतलब उलझ जाया करते आप? मतलब अंदर से उड़ जाया करता। सांस की प्रॉब्लम हो करती है, सांस की दिक्कत हो जाती। हाँ, एक हफ्ते की दवाई ली है, इससे मेरे घना तो क्या बताऊँ, शायद 50% फायदा है। 50% इनको आराम हो। हाँ, फायदा है। और बलगम सफाई हो रही है अंदर से? बिल्कुल सफाई। बीमारी निकल रही है आपकी? हाँ, निकल रही है। तो लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं जी इस दवाई से? भाई यहाँ से दवाई लो आप बरवाड़ा से। हाँ। और उनका फायदा होगा। फायदा होगा। अब खांसी वगैरह आराम है आपको? हाँ बिल्कुल 50% मानो। 50% आपको आराम है। एक हफ्ते की दवाई के। बहुत बहुत धन्यवाद जी जो आपने लोगों को संदेश दिया। और काफ़ी लोग हैं जो ठीक हो जाते हैं। हाँ बिल्कुल जी। लेकिन वीडियो बनवाने के लिए नहीं आते। तो मात्र आपने तो एक ही बार दवाई खाई है ना? हाँ, एक बार खाई है जी। अब दवाई मेरी और खाएंगे? नहीं, बीमारी तो आपकी एक बार आज ले ली। हाँ। भगवान ने चाहे तो शायद मैं कल ये ठीक हो जाओगे। मतलब इतना विश्वास हो गया मेरे ऊपर आपको कि मतलब जो एक बार दवाई आप और ले लोगे तो पूरे ठीक ही हो जाओगे। ठीक हो जाऊंगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद बाबू जी। मैंने अंग्रेजी दवाई बहुत ली है, इंजेक्शन भी करवाए हैं उनसे। एक दिन फायदा होता है, 2 दिन फायदा होता है। हाँ। उसके बाद में वही काम। हाँ। कहाँ से दवाइयाँ खाई होगी आपने? जी, उकराना मंडी लगा लो, बुन्ना लगा लो, गांव से लगा लो, बहुत जगह से खाई। कई से गई। आराम नहीं हुआ आपको? आराम तो वैसे टिक्का गोली दे दिया तो ठीक है। अगर टिक्का गोली नहीं दिया तो बस वो जैसे एक बार आराम हो गया दोबारा फिर 4 दिन 5 दिन का मान लो, फिर दोबारा दिक्कत हो जाएगा। तो जी बाबू जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका। धन्यवाद। थैंक यू। थैंक यू।